आगे जानिदबा कोनटा खाइबिनी कौन खाइबा द्वारा ए जिनसटा एग्रावेट होता है सेटा होची ब्रिवरेजेस रे कौन आसे चा और कॉफी तो से जिनसटा आपण जते कमे पारिबे जो मानकु जीआरडी रे असुविधा अछि माने आंबिळा हाकुडी होउची तो चा कॉफी तो एटा आवरी बढ़े दिए तो सेटा को अवॉइड करंतु आउ होची स्मोकिंग अल्कोहल एटा भी बहुत बढ़ाए तो जो सिगरेट स्मोकिंग करूचंती मद वद पिउचंती सेटा कमे दियंतु बिकॉज एटा इंक्रीज करे चॉकलेट्स मध्य आपको ये करते स्पाइसी फूड्स तेल बेसी तेल मसला खांतु नहीं तेल मसला खाइले सेटा ऊपर को आसीबो माने खाइबाटा पुणी फूड पाइप को आसीबो सेटा प्रॉब्लम तो जेते कम हबो तेल मसला खांतु आ फास्ट फूड्स तो नाही मु जानू सेटा पार्टी को स्वाद लागे बट देह पाई सेटा भलो नुहे तो अवॉइड फास्ट फूड एबे नेक्स्ट होची कौन कौन खाइबे फर्स्ट तो जोड़ा कहली ए सब जो जिंस गुडा को कहली से गुडा सब खाइबे नाही आ कौन खाइबे आपण जानि जाइथिबे प्लेन फूड्स माने ब्लैंड जिंस आमे जो को जोथरे तेल मसला कम थिबो जेमति कि जेते तेल मसला कम रे आपण खाइ परिबे सेति कि आपणक पई भलो आउ जो मानकु सिलियाक डिजीज अछि कि जन को थाए से माने से सब व्हीट माने गहम जातीय जिंस खाइले तांकर सेटा बढ़े तो से माने से सब जिंस खांतु नै जदि से आपनको से रोग अछि केते केते जन को तो थाए कि हमर मिल्क इनटॉलरेंस आमे ताकू कहू क्षीर जातीय किछि भी जिंस खाइले तांकर माने प्रॉब्लम एग्रावेट हे जाए तो सेउडा सब अवॉइड करंतु निज डाइट रु आ आपण माने निजे जानि परिबे कि आपनको को जिंसटा खाइले मते आंबिडा हाकुडी बेसी होउची बा होउनी तो सेटा मध्य आपण अवॉइड करंतु ए सब अवॉइड करे सता जेतळे आपण तेल मसला कमेइबे ता सहित टिके चेष्टा करंतु कि फ्रेश माने सतेज पनी परिबा खाइबा पई सेटा खाइले टिके बासी जिनस न खाई कि सतेज जिनस जति खाइबे तो आपण आपणकर ए जो आंबिडा हाकुडी जो लक्षण ठारू निहाती मुक्ति पाई परिबे विभिन्न रोगर कारण और निराकरण संपर्क में डाक्तरों ठारू जानिबा पई स्वास्थ्य प्लस ओडिया रो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करंतु।